फ्रिज में सोडा की बोतल को रख दिया जाए। तो इस एक्सपेरिमेंट को किया है मिस्टर इंडियन हैकर ने। तो इस वीडियो का सारा क्रेडिट मिस्टर इंडियन हैकर को जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करो। पूरे 3 घंटे तक वेट करना होगा। जी हाँ, तो जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नहीं किया है तो घंटी बटन दबा दो, इस वीडियो को लाइक कर दो। बोटल्स है वो बिल्कुल तैयार है मैजिक दिखाने के लिए। और गाइस का ध्यान रखना होगा कि हम इसे ज्यादा नहीं हिलाएं और फिर ढक्कन को धीरे से खोलते हैं, बिल्कुल धीरे से। ध्यान रखना होगा कि ज्यादा हिले ना। टाइट हो गया वो देखो आपकी आंखों के सामने जैसे ही मैंने इसका ढक्कन खोला, हमारी जो बोतल है पूरी तरीके से आइस में कन्वर्ट हो गई। देखो